अपने पीसी या लैपटॉप के कीबोर्ड को कैसे मैकेनिकल बनाएं, वो भी बिल्कुल फ्री। तो आइए आपको दिखाते हैं सर मैकेनिकल कीबोर्ड की खासियत, सबको क्यों पसंद है और सब क्यों खरीदना चाहते हैं। क्योंकि उनको आपको जब भी टाइप करें, साउंड सुना आपने सर, ऐसा मजा आता है। तो आप इसको इजीली बिल्कुल फ्री कैसे बना सकते हैं हर एक कीबोर्ड को। तो आपने जाना है गूगल पे और सर्च करना है मैक वाइब। साउंड देखिए कैसा मज़ा आ रहा है। ये आपने डाउनलोड करना है, हमने ऑलरेडी डाउनलोड किया है और आपने इंस्टॉल करना है। तो इस तरह का इंटरफेरेंस आपको उनको देखने को मिल जाता है। तो बहुत सारे साउंड्स हैं, देख सकते हैं चेंज हो रहे हैं, बहुत सारे साउंड हैं। आपको बहुत ही प्रीमियम फील देते हैं जब आप टाइपिंग करते हैं। और आप इसको कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और मज़े की बात, इस इवन के हेडफोन यूज़ कर रहे हैं तो उस पर भी आपको साउंड आएगा कमाल का। तो फ्री में हो गया ना आपका कीबोर्ड भी मैकेनिकल। और ऐसी वीडियोस के लिए हमें फॉलो कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो मैकेनिकल कीबोर्ड का फ़ायदा बिल्कुल फ्री में ले सकें।